फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन की बटन को भी दबाते हैं ताकि जब भी हम अपनी नई वीडियो बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में एक ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जिसके इस्तेमाल से आप अपने बालों की खोई चमक फिर से वापस ला सकते हैं। यानी हम इसे सीधे सीधे कहें तो एक इस तरीके से ये एक नेचुरल होममेड कंडीशनर का काम करेगा। तो हम इसे दोस्तों एक कंडीशनर ही कहते हैं कि मैं आपको एक नेचुरल होममेड कंडीशनर बनाना बताऊंगी। दोस्तों, हमारे आज के पॉल्यूशन भरे वातावरण के कारण हमारे बालों की चमक ख़त्म हो जाती है। इसकी वजह और भी है, जैसे कि सूरज की तेज़ किरणें जब हम बाहर निकलते हैं, बाल खुले होते हैं तो हमारी जो बाल होते हैं उन पर जो सूरज की तेज़ किरणें पड़ती हैं तो वो हमारे बालों से नेचुरल तरीके से जो मॉइस्चर होता है, जो चमक होती है, उसे छीन लेते हैं और हमारे बाल उससे बिल्कुल रूखे और बेजान हो जाते हैं। और धूल मिट्टी भी इसकी एक सबसे बड़ी वजह है। तो दोस्तों, मैं आज इसी के बारे में इस वीडियो को बनाने जा रही हूँ। तो हमें इसको बनाने के लिए, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा ये चाय की पत्ती का पानी। ये देख सकते हैं कि मैंने चाय की पत्ती को पानी में उबाल लिया था। 1 गिलास पानी में हमने 1 चम्मच चाय की पत्ती को डाला था और फिर हमने इसे छान लिया था। आप देख सकते हैं मैंने इसे इस तरह से ये छानने के बाद में स्टैंड करके ये स्टैंड के बाद में ये हमें ये पानी मिला है। तो आप देख सकते हैं ये चाय की पत्ती का हमने इस्तेमाल किस तरह से किया है। तो ये हमने सादा पानी को 5 मिनट तक उबाला है। और दोस्तों, इस नुस्खे से आपकी बालों की कोई भी चमक दोबारा वापस आ जाएगी। आप बिल्कुल भी निराश ना हो कि आपके बाल रूखे हो गए, बेजान हो गए हैं, बहुत बेकार लग रहे हैं। इसको अपनाइए और अपने बालों को बहुत ही सिल्की शाइनी बनाएं। ये देखिए, अब इसमें ये एलोवेरा का हमने नेचुरल प्लांट से हमने नेचुरल जेल लिया है। आप इसमें रेडीमेड भी डाल सकते हैं। तो हम ये बिल्कुल नेचुरल वाला इसमें डाल रहे हैं। ये 1 चम्मच के करीब है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये सारा जाएगा। ये थोड़ा सा चिपचिपा सा होता है, मगर ये हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके गुणों की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। तो हमें इसे अच्छे से इस तरह से अपने पानी में, इसमें चाय की पत्ती वाले पानी में इस तरह से फेंट लेना है, जैसे हम अंडे को फेंटते हैं, इस तरीके से इसको फेंट लें। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये ना। फ्रेंड्स, अगर ये इस तरह से आपको दिख रहा होगा, ये जगह जगह से इकट्ठा हुआ है, आप सोच रहे हो कि ये तो मिला ही नहीं है, लेकिन नहीं दोस्तों, ये इसमें पानी में डलते ही इसके असर इसमें आने शुरू हो जाते हैं। एलोवेरा के जो गुण होते हैं वो इस पानी में आने शुरू हो जाते हैं और ये पानी एक इफ़ेक्टिव कंडीशनर बन चुका है। ये देखिए, आप चाहें तो इसमें आधा लेमन भी काट के ऐड कर सकते हैं। लेमन भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह से हमारा नेचुरल कंडीशनर बनकर तैयार हो गया है। दोस्तों, एलोवेरा का जो हमने इसमें यूज़ किया है, एलोवेरा में हम आपको बता दें इसमें काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और विटामिन पाए जाते हैं जो हमारे बालों के लिए रामबाण इलाज करते हैं। और इसमें जो हमने चाय की पत्ती का इस्तेमाल किया है, तो चाय की पत्ती हमारे बालों को बहुत ही चमकदार और मुलायम बनाने में बहुत ही सहायक होती है और इससे हमारे बाल लंबे, घने और मजबूत भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट करें। फिर मिलेंगे दोस्तों इसी तरह से अपनी एक और नई बढ़िया सी वीडियो के साथ में। जब तक के लिए फ्रेंड, गुड बाय।